अगर मैं आपसे कहूं कि सुबह उठकर बस पानी बदलने से आपकी पूरी जिंदगी भी बदल सकती है, तो क्या आप मानोगे? जी हाँ, अगर आपने मेरे कहने पर सुबह सुबह धनिये का पानी पिया तो थायराइड बैलेंस हो जाएगा। अगर आपने अजवाइन जीरे का पानी पिया तो गैस और पेट फूलना गायब हो जाएगा। अगर मुनक्का और सौंफ वाला पानी पिया तो एसिडिटी जड़ से खत्म हो जाएगी। अगर आपने शिलाजीत वाला पानी पिया तो मेटाबॉलिज्म तेज होगा और वजन तेजी से घटेगा। अगर आपने त्रिफला वाला पानी पिया तो शरीर डिटॉक्स होगा और चर्बी पिघल जाएगी। अगर आपने गिलोय हल्दी वाला पानी पिया तो प्रतिरोधक क्षमता मजबूत होगी और सर्दी खांसी दूर होगी। अगर आपने नींबू अदरक लहसुन वाला पानी पिया तो कोलेस्ट्रॉल नियंत्रित रहेगा और दिल तंदुरुस्त रहेगा। और ध्यान रखना, यह तो सिर्फ 7 फायदे हैं। पूरे 21 फायदे वाले पानी चाहिए तो कमेंट में यस लिखो और फॉलो करो।